أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين سيدنا وسيد الأولين والآخرين حبيبنا وحبيب إله العالمين إمام المرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم المصطفى محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين أما بعد فقد قال سيدنا وإمامنا إمام الكونين أبو محمد الحسن بن علي بن أبي طالب اللهم صل على كونوا أوعية العلم ومصابيح الهدى. حضرت امام ابو محمد حسن ابن علي ابن ابي طالب المجتبى الزكي الولي علیہ الصلاۃ والسلام جن کی تاریخ ولادت کی مناسبت سے آپ حضرات آج جشن منعقد کر رہے ہیں، یقیناً خود معصومین علیہ الصلاۃ والسلام نے حکم فرمایا ہے کہ ہماری خوشی میں مسرت کرو، ہماری مصیبت میں غم کرو. اس اعتبار سے ہم مأمور ہیں کہ مسرت کریں، جشن مسرت منعقد کریں. یہ اور بات ہے کہ اگر اس دنیا میں غم اور خوشی کا مقابلہ موازنہ کریں تو غم کا پلہ ہمیشہ بھاری رہتا ہے. اس وقت جو دنیا کے حالات ہیں، اہل بیت اطہار علیہ الصلاۃ والسلام کے چاہنے والوں اور ان کے ماننے والوں پر جو مصیبتوں کا سلسلہ ہے، ان کے مزارات مقدسہ پر جو مظالم ڈھائے جا رہے ہیں، ان سب کو پیش نظر رکھتے ہوئے مجھے نہیں لگتا کہ خود خانہ معصوم میں کوئی خوشی منائی جا رہی ہوگی. میں ایک بزرگوار کا نام لیے بغیر ان کا واقعہ عرض کروں کہ وہ عاشقان اہل بیت میں سے تھے، مگر سال میں صرف ربیع الاول، ربیع الثانی، جماد الاول، جماد الثانی اور رجب کی 28 تک کچھ خوش اور مسرور نظر آتے تھے. اور رجب کی 28 کو جب امام حسین علیہ السلام مدینہ سے چلے ہیں، اس واقعے کی یاد میں جو مجلس منعقد ہوتی ہے، اس کے بعد سے ان کے ہاں گویا محرم شروع ہو جاتا تھا. وہ کہتے تھے کہ مولا تو سفر میں ہے، امام تو سفر میں ہے. یہ ضرور ہے کہ ہر شخص اس طرح نہیں کر سکتا، لیکن اپنے اپنے مراتب محبت ہیں، کس کو کس درجہ محبت ہے، کس کو کس درجہ انس ہے ثقلین سے، قرآن اور اہل بیت سے، کس کو کس درجہ الفت ہے، کس درجہ عشق ہے، کس درجہ تعلق خاطر ہے، کون کتنا مطیع ہے، کتنا فرما بردار ہے.
یہ ہر فرد کے تعلق سے بات جداگانہ ہو جاتی ہے. اور اس وقت تو پوری دنیا میں جو ایک اسلام پر اور اہل اسلام پر مصائب کا سلسلہ ہے پوری دنیا میں, میں نہیں سمجھتا کہ خود اہل بیت کوئی جشن منا رہے ہوں گے. ہاں یہ ضرور ہے ہم شکر ادا کرتے ہیں پروردگار کا کہ اس نے ہمیں حسن جیسی نعمت عطا فرمائی, ہم شکر ادا کرتے ہیں اپنے رب کریم کا رب اکبر کا کہ اس نے محمد اور آل محمد جیسے ہادی اور رہنما ہمیں عطا فرمائے, اور ہم شکر ادا کرتے ہیں پروردگار کا کہ اس نے ابھی بھی ایک ہادی اور رہبر پردہ غیب میں باقی رکھ چھوڑا ہے جو ہماری مصیبتوں میں ہماری مدد فرماتے ہیں, اور بالآخر دنیا میں انہی کے ہاتھوں سے پروردگار عدل و انصاف کا پرچم لہرائے گا. عادل الہی اور رحمت و رافت الہی کا پرچم جو اس دنیا میں بلند ہوگا جن ہاتھوں سے اللہ نے ان ہاتھوں کو ابھی محفوظ رکھا ہے. یہ مقام شکر ہے, مقام اطمینان. آج اس مناسبت سے کہ امام حسن مجتبی علیہ الصلاۃ والسلام کی تاریخ ولادت کی مناسبت سے گفتگو کی جاتی ہے, میں نے آپ حضرات کی سماعتوں کی نظر حضرت کا ایک جملہ کرنے کی کوشش کی. علامہ کلینی راوی ہیں, علامہ کلینی نے روایت کی ہے کہ جب امام حسن علیہ السلام کی زندگی کے آخری ایام تھے تو آپ نے حضرت قمبر کو بلایا, اور جناب قمبر کو بھیجا کہ جا کے محمد حنفیہ کو بلا لاؤ. دیکھیے اس گھرانے کا ماحول کیا ہے اور کن کن لمحوں میں کیا کیا پیغام دیتے ہیں, اور چھوٹے چھوٹے جملوں میں کیا جہان معنی پوشیدہ ہوتا ہے. اور یہ جو نام میں نے لیے معصومین علیہ الصلاۃ والسلام کے, تو نام کی نورانیت ہی کچھ اور ہے. میں خلاصے کے طور پہ صرف اس فقرے کا ترجمہ بھی عرض کر سکتا تھا, مگر میں نے عمدن چاہا کہ اس روایت کا پس منظر بھی آ جائے, اس لیے کہ خود نام قمبر, میں کہتا ہوں کچھ فضائل پڑھنے کی ضرورت نہیں, اگر صرف نام قمبر انسان سن لے تو وہ مسرت حاصل ہوتی. علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام کا یہ غلام کس درجے کا تھا, کس پائے کا تھا, اور اس غلام کی زبانی کیا کیا فضائل اہل بیت کے ہم تک پہنچے ہیں, کیا کیا فضائل امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام. یہ قمبر حضرت امام حسن کے ساتھ بھی وابستہ رہے, اور اس وقت امام نے کہا کہ قمبر جاؤ اب محمد حنفیہ کو بلا. جناب محمد حنفیہ امیر المومنین علیہ الصلاۃ والسلام کے فرزند ہیں, اور اس اعتبار سے امام حسن کے چھوٹے بھائی ہیں. جناب محمد حنفیہ جب آئے تو امام حسن نے ان سے کہا کہ میں تم کو ایسے جملے سکھانا چاہتا ہوں, ایسی نصیحت کرنا چاہتا ہوں جس میں زندگی ہی زندگی ہے, جس میں حیات ہی حیات ہے, اور جس میں دلوں کی حیات ہے, دلوں کی زندگی ہے. اس کے بعد کچھ نصیحتیں فرمائیں جس میں ایک جملہ یہ تھا کہ کونوا اوعیۃ العلم و مصابیح الہدا, تم علم کے ظرف بن جاؤ, یعنی تمہارا دل, تمہاری روح, تمہارا ذہن, تمہارا وجود, تمہارا ظرف وجود ظرف علم بن جائے, تمہاری جان, تمہارا علم, تمہارا دل, تمہارا جو اصل وجود ہے وہ ظرف علم بن جائے. کونوا اوعیۃ العلم,
हुक्म है ये, कूनू सेगा अम्र का है, अलबत्ता जमा का सेगा है। कूनू बन जाओ, क्या बन जाओ, औइया, औइया विआ की जमा है, विआ यानी ज़र्फ़ बर्तन, औइयत अल इल्म, इल्म के ज़र्फ़ बन जाओ। व मसाबीह अल हुदा, और हिदायत के चराग बन जाओ। मासूमीन अलैहिस्सलाम के मरातिब तो अपनी जगह हैं, वो खुद मसाबीह हुदा हैं, मगर वो ये चाहते हैं कि उनका हर चाहने वाला मिसबाह हिदायत बन जाए। हर शिया, हर मोमिन, हर अहल ईमान, हर मुसलमान चराग हिदायत बन जाए। वही चराग हिदायत उस वक्त तक नहीं बन सकता जब तक के वो खुद अपनी जगह पहले नूर हिदायत का हामिल ना हो। अपनी जगह नूर हिदायत का हामिल नहीं हो सकता जब तक कि खुद उसका ज़र्फ़ क़ल्ब, ज़र्फ़ इल्म ना बन जाए। पहले ज़र्फ़ इल्म बनना है, इल्म हासिल करो। जहल के साथ ज़िंदगी बसर नहीं हो सकती, इल्म के साथ ज़िंदगी बसर होगी। इस दुनिया की ज़िंदगी भी और उस दुनिया की ज़िंदगी भी, दोनों दुनियाओं की ज़िंदगियों का इन्हिसार, दारोमदार सिर्फ और सिर्फ इल्म पर है। ये और बात है कि इससे पहले भी मुख्तलिफ मुनासिबतों से मैं इशारा कर चुका हूँ इस हकीकत की तरफ कि जब हम लफ्ज़ इल्म कहते हैं तो यहाँ इल्म से मुराद है वो इल्म जो अल्लाह सुबहानहु व तआला की तरफ से उसके पैगम्बर पर नाजिल हुआ है। वो इल्म जो कुरान मजीद की आयतों में है, वो इल्म जिसका ज़रिया यही है कि इंसान तफसीर के ज़रिए से, हदीस के ज़रिए से, फ़िक्ह के ज़रिए से, कलाम के ज़रिए से, इरफान के ज़रिए से, इन उलूम अहले बैत के ज़रिए से, इन उलूम कुरानिया के ज़रिए से अपने दिल और दिमाग को नूर इल्म से मुनव्वर करे। और बकौल इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम अपने ज़र्फ़ वजूद को ज़र्फ़ इल्म बना ले। ज़र्फ़ में क्या होता है? बर्तन में जब आप कोई चीज़ रखते हैं तो बस वही चीज़ होती है, दूसरी चीज़ की गुंजाइश थोड़ी होती है। आपका ज़र्फ़ वजूद, ज़र्फ़ क़ल्ब, ज़र्फ़ ज़हन, ज़र्फ़ रूह, ज़र्फ़ जान ऐसा होना चाहिए कि उसमें बजुज़ इल्म कुछ और ना हो। ये कैसे मुमकिन है बजुज़ इल्म कुछ और ना हो? यानी जो कुछ अल्लाह सुबहानहु व तआला की तरफ से नाजिल हुआ है मुहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, उसमें से जितना भी आप हासिल कर सकें, कुल कुरान का इल्म तो आपको हासिल हो ही नहीं सकता, वो मकाम, मकाम ख़त्मी मरतबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है, वो मकाम उनके औसिया मासूमीन का है, वो मकाम अली इब्न अबी तालिब का है, वो मकाम हसन मुश्तबा का है, खुद हसन मुश्तबा, खुद हुसैन शहीद करबला और उनकी ज़ुर्रियत तैयबा, ज़ुर्रियत ताहिरा में जो मासूमीन है उनका मरतबा है कि जो कुल कुरान का इल्म रखते हैं। हम आप कैसे इस कैफियत को पैदा करें कि अपने ज़र्फ़ क़ल्ब को, ज़र्फ़ जान को ज़र्फ़ इल्म बना लें? और बहुत सादा सा तरीक़ा है, बहुत सादा सा है, बात सामने की है, आपको सिर्फ तवज्जो दिला रहा हूँ। एक आयत का भी अगर इल्म हासिल हो गया तो इस दिल में फिर उस नूर इल्म के अलावा किसी और को जगह ना दें। यानी ये कैफियत दिल की ना हो कि हाँ ठीक है मौलाना साहब ने बयान किया था, कुरान में ये है, हदीस में ये है, मगर आइंस्टाइन साहब ने भी तो ये फरमाया है, बड़ी अहम बात है, न्यूटन साहब ने जो फरमाया है ये भी बड़ी अहम बात है, कार्ल मार्क्स ने जो फरमाया है वो भी बड़ी अहम बात है, एडम स्मिथ ने जो फरमाया है वो भी बड़ी अहम बात है। ये सब दुनिया के उलूम का मकाम मरतबा अपनी जगह है, ये नहीं कह रहा हूँ कि वो उलूम ना सीखिए, मगर जिसे ज़र्फ़ जान कहते हैं वो दिल जिसका नूर सिर्फ यकीन होता है, यकीन की मंजिल में सिवाय इल्म कुरान और इल्म मुहम्मद मुस्तफ़ा, उलूम आले मुहम्मद अलैहिस्सलाम के और किसी अनसुर का इश्तराक नहीं होना चाहिए।
इम्तिजाज वहां नहीं होना चाहिए, वहां शिर्क से बचने की कोशिश कीजिए, वहां किसी को उस रुतबे में लाकर कि जैसा यकीन आपको काल अल्लाह पर है वैसा ही यकीन किसी और पे हो जाए, ऐसा ना कीजिएगा। काल अल्लाह यानी काल अल्लाह, बस खत्म बात। अल्लाह की कही हुई बात के बराबर किसी की बात हो सकती है? इसलिए कुल कुरान का इल्म ना सही, एक आयत का भी आपको इल्म है तो जो ज़र्फ़ दिल है, जो ज़र्फ़ जान है, जो ज़र्फ़ अक्ल है आपका, ज़र्फ़ रूह, उसका असल सरमाया, असल पूंजी वही एक आयत का इल्म होना चाहिए। अगर ये कैफियत हो जाए पैदा तो फिर वो एक आयत दूसरी आयतों के नूर को खुद समेट लेती है, खुद समेट लेती है। जब दिल में ये कैफियत हो कि यकीन उस इल्म पर हो जो इल्म इलाही है, तो फिर इंसान अपनी ज़िंदगी में एक इनकलाब खुद महसूस करता है और उसे देखकर दूसरे इनकलाब की तरफ मायल होते हैं। नतीजा ये होता है कि वो खुद मिसबाह हिदायत हो जाता है, वो खुद चराग हिदायत हो जाता है। तो इमाम हसन मुश्तबा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ये फ़िक्रा याद रखिएगा, जनाब बुज़ुर्ग मोहतरम महमूद हसन काज़मी साहब आज ख़ुसूसी एहतमाम फरमाते हैं, परवरदगार इनके बुज़ुर्गान की रूह को शाद फरमाए। इनकी तरफ से जो तबर्रुक मिलेगा वो तो तबर्रुक आप हजरात नोश फरमाएंगे, लेकिन इस महफिल का असल तबर्रुक ये जुमला है इमाम का, ये जुमला ये है आज का तबर्रुक, क्या कूनु औयतल इल्म, तुम सब के सब ज़र्फ़ इल्म बन जाओ, व मसाबीह अल हुदा, और हिदायत के चराग बन जाओ। अपने अपने ड्राइंग रूम में ये जुमला लिख के लगाने की कोशिश कीजिए। आपसे इमाम हसन हर वक्त मुखातिब रहेंगे और कहते रहेंगे तुम इल्म के ज़र्फ़ बन जाओ, तुम हिदायत के चराग बन जाओ। इस तरह के और फ़िक्रे इमाम ने इरशाद फरमाए जनाब मोहम्मद हनफिया से, और उसके बाद फिर एक ख़ास वसीयत फरमाई, कहा मोहम्मद इब्न हनफिया तुम मेरे बाबा के बेटे हो, मेरे भाई हो, मगर ये याद रखना कि मेरे बाद इमाम बरहक हुसैन इब्न अली हैं, कहीं ऐसा ना हो कि तुम्हारे दिल में ये ख्याल हो कि मैं भी तो अली का बेटा हूँ, जैसे वो खिलाफत के मुस्तहिक हैं मैं भी हो सकता हूँ, जैसे वो इमामत के अहल हैं मैं भी हो सकता हूँ, जैसे वो विलायत के अहल हैं मैं भी हो सकता हूँ, वो भी अली के बेटे हैं मैं भी अली का बेटा हूँ। ये इमामत व विलायत व खिलाफत इरसी चीज़ नहीं है, मीरास में तकसीम नहीं होती, ये अल्लाह जिसके लिए मुकर्रर फरमाता है उसी को मिलती है। ये वसीयत इमाम हसन फरमा रहे हैं किससे? हज़रत मोहम्मद हनफिया से। इमाम हसन ने अपनी तरफ से जब जुमले इरशाद फरमा लिए तो हज़रत मोहम्मद हनफिया ने एक मरतबा कहा कि फ़र्जंद रसूल इजाज़त है कि मैं अपने अकीदे का इजहार करूँ, फ़र्जंद रसूल इजाज़त है कि मैं अपने अकीदे का इजहार करूँ खिलाफत के मसले में, खिलाफत के बाब में? कहा फरमाइए आप क्या कहना चाहते हैं। कहा देखिए जहाँ तक इमाम हुसैन का ताल्लुक़ है वो हमसे बहुत बदरजहा ब मरातब बुलंद हैं, अव्वलन वो हम सब में सबसे ज़्यादा इल्म रखते हैं, आलमोना हम में सबसे ज़्यादा इल्म रखते हैं इमाम हुसैन। ये उस वक्त फरमा रहे हैं जनाब मोहम्मद हनफिया इमाम हसन के साथ। वह अहलमोना अहलम हम में सबसे ज़्यादा इल्म रखते हैं, सबसे ज़्यादा बुर्दबारी बर्दाश्त की क़ुव्वत हुसैन रखते। वह अक्रबुना इला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, और हम में सबसे ज्यादा करीब और नजदीक हैं हम में से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। ये तीन बातें कहने के बाद का दो बातें और हैं, ये तीन बातें तो बिल्कुल सामने की हैं। का हुसैन वो हैं जो इस दुनिया में आने से पहले फकीह थे, अल्लाह अकबर,
जुज़ फ़ुक़हा कब थे? इस दुनिया में आने से पहले। कौन गवाही दे रहा है किसके हक़ में? हज़रत मोहम्मद हनफिया कह रहे हैं इमाम हसन के सामने इमाम हुसैन की शान में। गोया ये फ़ज़ीलतें खुद इमाम हसन के लिए साबित हैं। क्या दो फ़िक्रे हैं जनाब मोहम्मद हनफिया के। इस दुनिया में आने से पहले हुसैन फ़ुक़हा में से थे, फ़ुक़हा, और उसके बाद जो जुमला कहा है मैं अपनी ज़बान में उसकी तर्जमानी कर रहा हूँ। फरमाया हुसैन वो हैं कि आयतों के नाजिल होने से पहले उन आयतों से वाकिफ होते थे। अल्लाहु अकबर। यानी जिब्राइल आयतें लेकर बाद में नाजिल होते थे, हुसैन को मालूम होता था कि कौन सी आयत नाजिल हो रही है। तवज्जो है, तवज्जो है, तवज्जो है। अच्छा, जिन हजरात को ये मकालात और ये मकामात समझ में नहीं आते, मैं उनके लिए सिर्फ ये दुआ करता हूँ कि परवरदिगार शरह सदर अता फरमाए, क़ाबिल इसके कि आप हमें गुलू का इल्ज़ाम दें, हमें गुमराह ठहराएं, ख़ुद भी राह ढूंढने की कुछ कोशिश तो करें। हम आप आइए मिल के राह ढूंढें। अगर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के सिलसिले में जनाब मोहम्मद हनफिया की ये फरमाइश जो उन्होंने इमाम हसन मुश्तबा के महज़र में इरशाद फरमाई, इसमें कुछ भी गुलू का शायबा होता, मुबालगा होता, इश्तबाह कर रहे होते वो, तो इमाम हसन मासूम है। इमाम हसन सबसे अकबर हैं। इमाम हसन फरमाते कि हाँ तुम्हारे इस अकीदे में ये झोल है, इसे दुरुस्त कर लो। इमाम ने दुआएँ दी, इमाम ने दुआएँ दी, और ख़ुद इमाम हसन अलैहिस्सलाम से मुतालिक ये गवाही अल्लामा इब्न हजर मक्की ने अपनी किताब में दी है। अजीब व गरीब जुमला है, बार बार इस किताब का जिक्र आता है। उन्होंने एक किताब लिखी है जिसका नाम है सवाइक मुहरका, यानी जला देने वाली बिजलियाँ। किसे जला देने वाली? अब वो सब आप हजरात को मालूम है, बहुत बार तकरार हो चुकी है इस मतलब की। उस किताब में लिखते हैं कि हसन का मर्तबा यह है कि जब ये गहवारे में थे तो लौहे महफूज की तिलावत किया करते थे। हसन इब्ने अली, इमाम हसन मुज्तबा जब गहवारे में थे तो लौहे महफूज की तिलावत किया करते थे। इसमें कोई मुबालगा नहीं, ना इब्ने हजर मक्की ने मुबालगा किया है, ना हजरत मोहम्मद अनफिया ने मुबालगा किया है। हकीकत यह है कि जो मासूम ने दूसरे मकाम पर फरमाया कि इन्ना कुलूबना औयत इरादतिल्लाह सुभानहू व तआला, हमारे दिल इरादे हक के ज़ुरूफ़ हैं। ये मतालिब यूँ सादा तौर पर कह के आगे बढ़ जाना आसान नहीं है, दामन वक्त में गुंजाइश नहीं है, मगर सोचते रहिएगा। मासूम ने फरमाया हमारे दिल इरादे हक के ज़ुरूफ़ हैं। दिल हमारा होता है इरादा अल्लाह का होता है, उसके इरादे में और इनके दिल में क्या रब्त है, क्या रिश्ता है? ये मामूली मकाम नहीं है। ये तभी मुमकिन है कि जब उस आयत की तफसीर वाज़ह तौर पर समझ में आए जो सूरह मुबारक दहर में है, वमा तशाउन इल्ला अन यशा अल्लाह, तुम तो कुछ चाहते ही नहीं हो मगर वो चाहते हो जो अल्लाह चाहता है। अल्लाह की मशीयतें, अल्लाह के इरादे और मासूमीन अलैहिस्सलाम के इरादे और इनके अजायम इत्तेहाद कामिल है। इसमें दुई नहीं है, सनवियत नहीं है, और इसीलिए हम कहते हैं कि इनके अलावा कोई मकाम तौहीद हक समदी पर फायज है भी नहीं। अब मैं लफ्ज़ तौहीद तक लाया हूँ गुफ्तगू को, इसलिए कि अपना वो पुराना जुमला याद दिला दूँ आपको कि एक तौहीद वो है जो सिखाई जाती है इब्तदाई दीनियात की किताबों में और इल्म कलाम की किताबों में, उसी पर बहस होती है। तौहीद ये है कि अल्लाह एक है, है ना, यही बच्चों को रटा दिया जाता है। तौहीद यह है कि अल्लाह एक है। अच्छा, ये जुमला जहन में अगर पड़ा रहे कि अल्लाह एक है, तो
तो उससे हमारी आपकी ज़िंदगी में थोड़ा बहुत फ़र्क पड़ता है, कोई बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता। तवज्जो है, इसलिए कि ये जुमला तो मुल्हदीन के जहन में भी है, ये जुमला मुल्हदीन के जहन में भी है, ये जुमला मुशरिकीन के भी जहन में है, ये जुमला काफिरों ने भी सुना हुआ है, पढ़ा हुआ है। आप किसी काफिर से पूछिए मुसलमानों का अकीदा क्या है, तो कहते हैं मुसलमानों का अकीदा ये है कि अल्लाह एक है। तो इस कजिए से तो वाकिफ है वो, ये जुमला उनके जहन में है, वो इस जुमले का मफहूम समझते हैं या नहीं समझते हैं, मफहूम समझते हैं। तो जब तक सिर्फ मफहूम जहन में रहेगा जिंदगी में इनकलाब नहीं आएगा। इसलिए मैं अर्ज कर रहा हूं कि अब दूसरे जुमले को आप हजरात एहतियात से अपनी गिरह में बांध लें, और ये जुमला जिंदगी में इनकलाब बर्पा करता है, लेकिन ये जुमला सिर्फ समझ में तब आता है और उस पर अमल तब कर पाता है इंसान जब मकतब अहले बैत में तरबियत पाए। मकतब मुहम्मद व आल मुहम्मद अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम है, जब इंसान तरबियत पाएगा तब ये मुमकिन है कि वो इस जुमले की हकीकत को समझ सके। और वो जुमला क्या है, बहुत सादा सा जुमला है। अब तक क्या आपने सुना, अल्लाह एक है, तौहीद यानी अल्लाह एक है। अब खूब तवज्जो से सुनिएगा और याद कर लीजिएगा, अगला सबक यह है कि तौहीद यानी तुम अल्लाह के साथ एक हो जाओ। तवज्जो है, तौहीद यानी तुम अल्लाह के साथ एक हो जाओ। किसी के साथ एक हो जाने के मानी क्या होते हैं, किसी के साथ एक हो जाने के मानी क्या होते हैं, यही होते हैं कि आपका इरादा उसका इरादा हो, आपकी मशीयत उसकी मशीयत हो, उसका हुक्म आपको हर तरह से मंजूर। जो हुक्म हक सुभानहु व तआला हो उसके लिए आप सर बसर तस्लीम, जरा सा भी दिल में एक जर्रा बराबर भी दिल में न शक हो न गरानी। एक होता है यकीन तो है, इल्मी एतबार से यकीन है, अमली एतबार से गरा महसूस होता है, अमल के मरहले में गरानी महसूस होती है, ये गरानी महसूस ना हो, न इल्मी जिहत से शक का दखल हो न अमली जिहत से गरानी महसूस हो। अगर ये कैफियत है तो इसके मानी है कि आप तौहीद हक समदी पर फायज हैं। ये दर्स हमें अगर मिलता है तो दर्स मोहम्मद वाले मोहम्मद के दर्स से मिलता है, अगरचे महफिल है, मगर इशारा करूं कि वो चाहे पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी हो, चाहे अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की जिंदगी हो, चाहे इमाम हसन है मुश्तबा अलैहिस्सलाम की जिंदगी हो, या इमाम हुसैन की जिंदगी हो, किसी भी मासूम की जिंदगी हो, कायनात का अख्तियार रखते हुए भी खुद को मजबूर बना लेना कि मशीयत हक का तकाजा है। अल्लाह ने कायनात का अख्तियार इनकी मुट्ठियों में दे दिया है, कोई इसमें शक और शुबे की गुंजाइश नहीं। ये जहां ठोकर मार दे चश्मे उबल पड़े, ये दस्ते दुआ बुलंद कर दे तो पहाड़ अपनी जगह से खिसक जाए, रेजा रेजा हो जाए पहाड़, सहरा समंदर बन जाए, समंदर सहरा बन जाए। ये इख्तदार, ये इख्तियार, ये कुदरत, ये विलायत इन्हें हासिल है बिलफेल, बिलफेल हासिल है, बेइज़्ने हक, बेशक बेइज़्ने हक, वो खालिक है ये मखलूक है, इन्हें हासिल है। इसके बावजूद जंगों में कभी कभी शिकस्त खा जाना, जंगे बद्र का फातह जंगे उहद में बज़ाहिर शिकस्त खुर्दा नजर आता है, बद्र से लेकर तमाम सदर इस्लाम की जंगों में फातह सफीन में उस मंजिल पे आ जाता है कि तहकीम की नौबत आती है। जमल को फतह करने वाला हसन बादे अमीरुल मोमिनीन तागूत बनी उमैया से जंग बंदी करने पे मजबूर हो जाता है,
जमल और सफीन के सूरमाओं में या हसन है या हुसैन, हसन और हुसैन की शरियात कम है, तारीख पढ़ें, कहानी की तरह सुन के गुजर ना जाए, ये सब पढ़ें और गौर करें हुआ क्या, किसके साथ क्या हो रहा था, कौन क्या कर रहा था, कौन क्या कर रहा था, किसके साथ कर रहा था। इमाम हसन की शजाअतें बेपनाह, इमाम हसन की शजाअत अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम की शजाअत से एक जर्रा कम नहीं थी। आपको शक है इसमें? अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की शजाअत जिस मंजिल पे थी, हसन की शजाअत उसे कम थी? हसन अपने वक्त में अली थे, अली अपने वक्त के हसन थे, अली अपने वक्त के मोहम्मद थे, हसन अपने वक्त के मोहम्मद थे। जो फजाइल बजुज नबुव्वत, सिवाय नबुव्वत व वही के जितने फजाइल खुद हजरत खत्मी मर्तबत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए साबित हैं, वो सब अली के लिए साबित हैं, वो सब हसन के लिए साबित हैं। तो फजाइल की फहरिस्त क्या सुनाई जाए आपको? ये साबित हकीकत है। नबुवत क्या? नबुवत मखसूस है मोहम्मद अरबी मोहम्मद इब्न अब्दुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबुवत उनके लिए मखसूस है। नबी वो है, उनके बाद कोई नबी होने वाला नहीं, उनके बाद कोई रसूल होने वाला नहीं, नबुवत उन पे खत्म। सैयदुल मुरसलीन और खातमुन नबीयीन आपकी ज़ात है। उसके बाद जो औसाफ हैं, इल्म, हिल्म, शजाअत, रहम, करम, जितने औसाफ हैं वो सब औसाफ अमीरुल मोमिनीन के लिए भी साबित हैं, इमाम हसन के लिए भी साबित हैं, इमाम हुसैन के लिए भी साबित हैं, बल्कि मैं अर्ज़ करूँ हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा के लिए साबित हैं। वो तो उस शजाअत पर फायज़ होने के बावजूद, उस इल्म के दर्जे पर फायज़ होने के बाद, उस एजाज़ के दर्जे पर फायज़ होने के बाद, इस दौर में आप हजरात के सामने मौजज़े पढ़ते हुए भी कभी कभी घबराता हूँ कि पता नहीं कौन। मासूम ने फरमाया है कि हमारे फवाइल, हमारे करामात, हमारे मौजज़ात ऐसे लोगों के सामने बयान ना करो जो झुटलाएं और नतीजे में तुम सबब बनो। इमाम हसन अलैहिस्सलाम का इरादा कुन फयकूनी अगर देखना, क्या फरमाया था मासूम ने कि हमारे दिल इरादा हक के ज़रूफ़ हैं, दिल हमारा होता है, इरादा उसका होता है। इरादा कुन फयकुनी क्या होता है? कुन कहा और काम हो गया। इन्नमा अमरुहु इज़ा अरादा शैयन अन यकूल लहू कुन फयकून। ये इरादा कुन फयकुनी अगर देखना हो तो इमाम हसन अलैहिस्सलाम ही का वो जुमला था जो किसी शख्स से कहा, खुतबा इरशाद फरमाते हुए कूफे में, कि वाय हो तुझ पर, क्या कहता है, हमें आजिज़ समझता है, हम अगर चाहें तो अभी शाम कूफा और कूफा शाम हो जाए। उसने कहा कि अली के बेटे तुमने बहुत बड़ा दावा किया, बस इसके जवाब में आपने ज़मीरें बदल दी। कहा जो तुझे शर्म नहीं आती है कि मजमे में मर्दों के खड़ी हुई है? अब सारा मजमा देख रहा था कि वहाँ पे कोई साहब नहीं थे, खातून खड़ी हुई थी। मुझे इस रिवायत में ना कोई शक है ना शुभा, हक है। मासूम को अल्लाह ने ये हक दिया है, ये इख्तियार दिया है, ये इख्तदार दिया है, ये कमाल दिया है, ये विलायत अता की है। विलायत तशरीया और विलायत तकवीनिया दोनों इनके लिए साबित है, जिस कदर अल्लाह ने अता फरमाया साबित। इमाम हसन ने फरमा दिया शर्म नहीं आती तुझे, मर्दों के मजमे में खड़ी हुई है, उसने अपने को देखा तो अब वो तब्दील हो चुकी थी। यह इरादे कुन फयकून हसन इब्न अली की, इस इरादे के बावजूद, इस इख्तदार के बावजूद, इस एजाज के बावजूद मुसीबतों का बर्दाश्त करना, असल मसला यह है। दर्स यहां से शुरू होता है। हमें और आपको थोड़ी सी कुव्वत मिल जाए, थोड़ा सा इख्तियार मिल जाए, थोड़ा सा इख्तदार मिल जाए,
किसी चीज़ पर काबू मिल जाए फिर क्या क्या कुछ नहीं करेंगे हम, क्या जुल्म होता है, क्या सितम होता है, क्या ज़ेर व ज़बर कर डालते हैं, क्या उथल पुथल का सा आलम होता है, क्या हुकूक पामाल होते हैं, क्या लोगों के फ़राइज़ नज़रअंदाज होते हैं। ज़रा सा अपने मिजाज के ख़िलाफ़ कुछ हो गया तो उसे इंतकाम लेने का क्या क्या जज्बा होता है। सबसे ज़्यादा फितने जो दुनिया में बरपा होते हैं घर से शुरू होते हैं, अपने घर से, ख़ानदान से शुरू होते हैं और मुआशरे में फैल जाते हैं। वो है जज्बा इंतकाम का। इन्होंने मुझे यूं देखा था तो मैं इनसे ज़्यादा कड़ी निगाह से इन्हें देखूंगा। इन्होंने मुझे सलाम नहीं किया अब मैं ज़िंदगी भर इनके सलाम का जवाब तक नहीं दूंगा। सलाम करना तो दूर की बात है। ये मुझे देख के मुस्कुराई नहीं तो अब मैं हमेशा इनको देख कर गैज़ व गज़ब ही का इज़हार करूँगा। ख़ानदानी रिश्तों में, ख़ानदानी रिश्तों में भाई भाई, भाई बहन, घर से बात शुरू होती है और उसके बाद मुआशरे तक फैल जाती है इंतकाम का जज्बा। कुदरत नहीं होती है, इस शख्स ने मेरी मुखालिफत की है, काश मेरे पास ऐसे लोग होते कि इसकी जान ही ले लेते, जान से कम पे तो फैसला ही नहीं होता। दिलों का अगर जायज़ा लेना आप, ये जो वाकयात दुनिया में रुनुमा होते हैं, जो क्राइम होते हैं, जो जराइम होते हैं, आप उसको सुने, पढ़ें, तज़िया करें, एनालाइज करें, उसके पीछे नफ्सियात का तज़िया करें, तो आपका अंदाज़ा होगा कि छोटे छोटे से कसूर पर इंसान जान से कम पे इंतकाम को रोकना नहीं चाहता। और ये दुनिया में जितनी बड़ी एजेंसीज हैं जो आज कल पूरी दुनिया में बेअमनी फैला रही हैं, वो क्या है, तुम हमारे साथ मुआहिदा करते हो, ठीक है, या हमारे साथ या फिर नहीं, या हमारे साथ या फिर आजाद हो, नहीं, या हमारे साथ या फिर नहीं, यानी या तो हमारे लिए काम करो या फिर अपनी जान से हाथ धो दो। यह है बुनियाद फर्दी सतह पर भी और इज्तिमाई सतह पर। अब तो कौमों से यूं ही फैसले कराए जा रहे हैं, या हमारा इख्तदार मान लो या ना तुम, ना तुम्हारा मुल्क, ना तुम्हारी कौम, ना तुम्हारी मिल्लत, हम बम बरसा के तुम सबको खत्म कर देंगे। इंतकाम, गुरूर, तकब्बुर, यह है इंसान का आम सरमाया हयात। आम इंसान तकब्बुर, गुरूर और जज्बे इंतकाम के साथ जीता है और मासूम उसे कहते हैं, हम वली उसे कहते हैं, वलीउल्लाह इसे कहते हैं कि जिसको अल्लाह ने खुद दोनों जहान का इख्तदार अता कर दिया हो और वो इंतकाम लेना तो दूर की बात, मुसलसल मसाइब बर्दाश्त करता है, तौहीन बर्दाश्त करता है, इहानत बर्दाश्त करता है। सफीह लोग, जलील लोग उठकर मासूम को जलील साबित करना चाहते हैं, मासूम खामोश रहता है। सफीह लोग, जलील लोग जो खुद रुसवाए दो जहां, वो मासूमीन की रुसवाई के दरबे होते हैं, मासूमीन बर्दाश्त करते हैं। तवज्जो है, ये वो असल दर्स है जो हमें इन सीरतों से लेना है। अगर हम ये दर्स ले लें और इस पर अमल पैरा हो जाएं तो फिर दुनिया में अमन होगा, आफियत होगी, रहमत का माहौल होगा, यही दुनिया बहिश्त से बदल जाएगी। इमाम हसन मुश्तबा अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी में जो सबसे बड़ा पैगाम है सुलह की शक्ल में, वो यही पैगाम है सुलह। इमाम अलैहिस्सलाम के सुलह का फार्मूला अगर दुनिया अख्तियार कर ले तो कहीं न जंग होगी न जदल। परवरदिगार हमें और आपको सबको तौफीक अता फरमाए। गुफ्तगू करता चला गया, एक दो मिनट गालिबन गुफ्तगू आगे बढ़ गई, इसीलिए मैं गुफ्तगू करते हुए आजकल डर डर के जुमले कहता हूँ। बहरहाल परवरदिगार हमें और आपको सबको तौफीक अता फरमाए कि हम मासूमीन अलैहिस्सलाम के अकवाल पर गौर कर सकें, उनके अफ़ाल पर गौर कर सकें, उससे वो नूर हिदायत पा जाएँ कि हमारा मुल्क, हमारा मुआशरा, हमारी ज़िंदगियाँ, हमारा घर सब अमन और आफियत से हमकिनार हो जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा कुन लिवलीयिकल हुज्जतल हसन सलावातुक अलैहि व अला आलिही फी हाज़िहि सआअति व फी कुल्लि सआअ वलीयन व हाफ़िज़ा व क़ाइदन व नासिरा।
وَدَرِيَّا مُعَيْنَا حَتَّى تُسْكِنَهُمْ أَرْضَكَ وَتَمَتِّعَهُمْ فِيهَا طَوِيلًا.